क्या तुम्हारे घर भी कपड़े सुखाने के लिए इस तरह पूरे घर में मकड़ी का जाल बनाना पड़ता है? इसलिए मैंने अमेजोन से ये स्टील वॉल क्लॉथ ड्रायर स्टैंड परचेज किया था। इसे आप अपने फ्लैट, बालकनी या टेरेस की वॉल पर फिक्स कर सकते हो। इसके साथ आपको लंबी रस्सी भी मिलती है। इसे अटैच करो, देन रेडी टू यूज। इसकी रोड भी काफी मजबूत क्वालिटी की है। ये मुझे ओनली 500 रुपीज का मिला है एंड काफी कन्वीनियंट है। इसे मैं रेट करूंगा 9/10। आपको कैसा लगा कमेंट कर बताना। लिंक बायो में मिल जाएगा या फिर मुझे फॉलो करो और कमेंट करो, लिंक डीएम कर दूंगा।